بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہوپ فلی آل آف یو آر فائن بائی دا گریس آف اللہ. ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہیو ٹو پروٹیکٹ یور سیلف فرام کرونا وائرس. پلیز فالو دیز انسٹرکشنز بیکاز پریونشن از بیٹر دین کیور. واش یور ہینڈز فریکوینٹلی, اسٹے ایٹ ہوم, کیپ سوشل ڈسٹینسنگ, ویئر فیس ماسک, اوائڈ ماس ایونٹس. ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ آر نیو چیپٹر آف سائنس. دا نیم آف دا چیپٹر از ایئر, واٹر اینڈ ویدر. لیٹس اسٹارٹ دا چیپٹر. ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس ایئر. ایئر از اے مکسچر آف گیسز. ہم سب کو یہ بات پتہ ہے کہ ایئر جو ہے وہ مکسچر آف گیسز ہے, جس میں آپ کی آکسیجن ہو گئی, کاربن ڈائی آکسائڈ ہو گئی, نائٹروجن ہو گئی اور ڈفرینٹ ٹائپ کی گیسز. ہماری ایئر کو ایک لیئر آف ایئر نے کور کیا ہوا ہے چاروں طرف سے, جس کو ہم ایٹماسفیئر کہتے ہیں. اس ایٹماسفیئر میں چلنے والی ہواؤں کو ونڈ کہا جاتا ہے. یہ لائٹ ونڈ جب بہت زیادہ سوتنگ ایفیکٹ دے رہی ہوتی ہیں ہلکے ہلکے بشز اور اسمال ٹریز اور لیوز کو ہلا رہی ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے ایک رسلنگ کی ساؤنڈ پیدا ہوتی ہے, یا جو فلیگس ہلکے ہلکے فلیپس جو ہیں وہ پھڑ پڑا رہے ہوتے ہیں, تو اس ونڈ کو بریز کہا جاتا ہے, جس سے سوتنگ ایفیکٹ آتا ہے. اور موسٹلی یہ گرمیوں کی راتوں میں چل رہی ہوتی ہے. پھر اگر ہم اس کو تھوڑا سا اسٹرانگ کر لیں, جس کو ہم اردو میں آندھی اور انگلش میں گیل کہتے ہیں, یہ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ بہت ساری ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑ جاتی ہیں. کچھ درخت ایسے ہوتے ہیں جو بہت تیزی سے ہوا کے ساتھ لہرا رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کی ہیوی برانچز ٹوٹ جاتی ہیں, جو ہے وہ بعض دفعہ گھروں کی چھتیں اڑ جاتی ہیں اور درخت بھی اکھڑ جاتے ہیں, تو اس کو ہم آندھی کہتے ہیں. پھر اس آندھی کو مزید اگر ہم خطرناک وے میں لے جائیں تو وہ طوفان کی صورت اختیار کر لیتا ہے, جس میں موسٹلی جو ٹریز ہیں, یعنی بہت اسٹرانگ ٹریز جو ہیں, وہ اپروٹیڈ ہو جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ بلڈنگز جو ہیں وہ پوری پوری بلڈنگز جو ہیں وہ ڈیمیج ہو جاتی ہیں, گر جاتی ہیں, تو اس کو ہم طوفان کہتے ہیں, یعنی اسٹرام کہتے ہیں. جب یہ اسٹرام رین ڈراپس کے ساتھ یا رین کے ساتھ مل کے آتا ہے تو اور خطرناک صورتحال اختیار کر لیتا ہے, جس کو ہم تھنڈر اسٹرام کہتے ہیں. واٹ کازز دا ونڈس ٹو بلو. جیسے ہم سب کو یہ بات پتہ ہے کہ وارم ایئر از لائٹر دین کولڈ ایئر. اس کی ایگزامپل ہم اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ ایک واٹر پین میں واٹر لیجیے, اس کو برنر پہ رکھ کر گرم کرنا شروع کیجیے, تو اسٹیم کی شکل میں ایئر جو ہے واٹر جو ہے وہ گیسیئس فارم میں ٹرن ہو کر اوپر کی طرف چلنا شروع ہو جاتا ہے. تو اسی طرح ہیٹ آف دا سن جو ہے وہ ایئر کو جب گرم کرتی ہے, ہیٹ اپ کرتی ہے, تو وہ اوپر کی طرف اٹھنا شروع ہو جاتی ہے. اور وہ ایئر جو گراؤنڈ لیول پر موجود ہوتی ہے وہ کول ہوتی ہے, وہ تیزی کے ساتھ اس وارم ایئر کی جگہ لیتی جاتی ہے. تو اس سے جو ہے وہ ایئر کرنٹ پیدا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ونڈ کاز ہوتی ہے. اب ہم سی بریز اور لینڈ بریز کی بات کرتے ہیں. دن کے وقت میں زمین جو ہے وہ زیادہ تیزی سے گرم ہوتی ہے as compared to water. ایئر جو لینڈ کے اوپر موجود ہوتی ہے وہ بہت زیادہ گرم ہوتی ہے اور تیزی سے اوپر کی طرف اٹھ رہی ہوتی ہے, تو کول ایئر جو سی پر موجود ہے وہ اس کی طرف بڑھتی ہے اور ہاٹ ایئر کی جگہ لینی شروع کر دیتی ہے. اس کو ہم سی بریز کہتے ہیں. جبکہ رات کے وقت میں لینڈ جو ہے وہ تیزی سے ایز کمپیئر ٹو واٹر ٹھنڈی ہوتی ہے. جو ایئر سی کے اوپر موجود ہے وہ اسٹل وارم ہوتی ہے اور رائز اپ ہوتی جاتی ہے. اس کی جگہ لینڈ ایئر جو ہے وہ کول ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو جیسے ہی سی واٹر پر موجود ایئر رائزز اپ ہوتی ہے, لینڈ کی کول ایئر
उसकी तरफ बढ़ती है और उसकी जगह लेती चली जाती है, जिसकी वजह जिसको हम लैंड ब्रीज कहते हैं। वेदर वेदर जो है वो स्टेट ऑफ द एटमॉस्फेयर है किसी भी जगह के पर्टिकुलर टाइम पीरियड में। किस रिलेशन से कि उसमें हीट कितनी है, क्लाउडीनेस कितनी आ रही है, ड्राइनेस कितनी है, विंड और रेन का क्या ताल्लुक है, कितना फीसद चल रहा है। तो वेदर इसकी इन चीज़ों के रिलेशन की वजह से हॉट होता है, कोल्ड होता है, ड्राई होता है, विंडी होता है या रेनी होता है। अब सबसे मेन चीज़ जो वेदर पर इफ़ेक्ट कर रही होती है वो सन है। सन की वजह से विंड टू ब्लो हो रही होती हैं। किस तरह से विंड टू ब्लो हो रही होती हैं कि जितनी हीट ऑफ द सन होगी वो एयर को हीट अप करती है, हीट अप होते ही एयर जो है वो राइजेस अप होती है, कोल्ड वाटर इसकी जगह एयर उसकी जगह लेती जाती है, जिससे वेदर जो है वो ठंडा होना शुरू हो जाता है। या हीट ऑफ द सन जो है वो वाटर को इतना ज़्यादा हीट अप कर देती है कि वो अपनी स्टेट चेंज कर देता है और अर्थ से एवरपरेट हो जाता है और क्लाउड की फॉर्म में ऊपर की तरफ जमा होना शुरू हो जाता है और रिजल्ट में हमें रेन मिलती है, फिर रेन स्टॉर्म मिलते हैं, स्नो मिलती है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो किस चीज़ पर डिपेंड कर रही हैं, सन की वजह से हो रही हैं। कि अगर सन की हीट ज़्यादा है तो क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा वेदर पे, सन की हीट कम है तो क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। फिर वेदर का सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट जो है वो क्रॉप्स पर होता है, क्योंकि वेदर अगर सूटेबल होगा तो प्रॉपर ग्रोथ ऑफ क्रॉप्स होगी। अचानक से जो चेंजेस वेदर में आते हैं वो क्रॉप्स को डैमेज कर रहे होते हैं, जिसमें आपके लैक ऑफ रेन्स आ गए, अगर बहुत कम हो गई बारिश तो क्रॉप्स डैमेज हैं, अगर बहुत ज़्यादा हॉट और ड्राई पीरियड हो जाता है तो तमाम की तमाम क्रॉप्स जो हैं वो डैमेज हो जाती हैं, क्योंकि प्लांट्स नीड अ लॉट ऑफ वाटर। फिर अगर बहुत ज़्यादा तूफान आ गया, बहुत ज़्यादा आंधी चल गई तो भी क्रॉप्स डैमेज हो जाती हैं, क्योंकि फ्रूट्स जो हैं वो गिर जाते हैं, या हेल स्टोन या फॉगी क्लाइमेट या बहुत ज़्यादा फ्रॉस्ट जो है वो क्रॉप्स को डैमेज कर देता है। और ये जो है वो इसके बेहतर और गुड क्रॉप्स की उसके लिए ज़रूरी है गुड कि एक सूटेबल वेदर हो, जिसकी वजह से हम प्रॉपरली क्रॉप्स को ग्रोथ कर सकें और उनकी डेवलपमेंट पर ध्यान दे सकें। इसलिए आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत हॉट सीजन में ग्रो अप होती हैं और कुछ चीज़ें जो हैं जिनको कोल्ड वेदर की ज़रूरत होती है। वाटर, जैसे हम सबको ये बात पता है कि ज़मीन जो है उसका 3/4 एरिया जो है वो वाटर से कवर अप है और 1/4 पर आबादी है। वाटर जो है वो डिफरेंट फॉर्म में हमारे पास मौजूद है, जिसमें हमारे पॉन्ड्स हो गए, लेक्स हो गए, रिवर्स हो गए, सीज, वेल्स, ओशन, अंडरग्राउंड वाटर, इवन के वाटर वेपर भी वाटर ही की फॉर्म में मौजूद है। अब वाटर जो है हम सबको ये बात पता है कि तीनों स्टेट में पाया जाता है, सॉलिड में भी मौजूद है, यानी आपके ग्लेशियर्स हो गए, माउंटेंस जिन पे थ्रू आउट द ईयर स्नोफॉल होती है, तो ये आपके सॉलिड फॉर्म हो गए। फिर आपकी रेन्स और जो है वाटर ड्रॉपलेट्स या वाटर वेपर्स जो है वो लिक्विड फॉर्म है, और गैसियस फॉर्म जो है वो बहुत ज़्यादा हॉट और ड्राई वेदर को गैसियस फॉर्म की शक्ल। तो हमारे पास वेदर जो है वो वाटर जो है वो तीनों फॉर्म में मौजूद है। फिजिकल स्टेट ऑफ वाटर यानी वाटर की स्टेट्स जो है वो टोटली डिपेंड करती हैं टेम्परेचर पर। अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो वाटर की फॉर्म चेंज हो जाएगी, अगर बहुत ज़्यादा कूल होगा तो वाटर की फॉर्म चेंज हो जाएगी। जब पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, जैसे आपके स्टीम्स, तो वो वाटर किस में चेंज हो जाता है, स्टीम में या वाटर वेपर की शक्ल में चेंज हो जाता है। फिर इस जिसको हम लिक्विड फॉर्म कहते हैं, फिर ये लिक्विड फॉर्म जो है वो मज़ीद अगर हीट अप होती है तो वो गैसियस फॉर्म में चेंज हो जाती है।
लेकिन इस गैसियस फॉर्म को अगर हम कूल करते हैं तो ये हमारे पास ड्रॉपलेट की शक्ल में यानी वाटर वेपर्स की शक्ल में आ जाती है। मजीद इन वाटर वेपर्स को कूल किया जाए तो आप देखेंगे कि वो आइस की शक्ल यानी सॉलिड फॉर्म ले लेगी। तो इससे ये बात प्रूव होती है कि वाटर जो है वो तीनों स्टेट में फिजिकली हमारे पास मौजूद है। अब इसमें एवेपरेशन के प्रोसेस की हम बात करते हैं। एवेपरेशन का जो प्रोसेस है उसमें जो है वो वाटर की फिजिकल फॉर्म को किस में चेंज होती है, लिक्विड से गैसेस फॉर्म में चेंज होती है, उसको हम एवेपरेशन कहते हैं। जब हम वाटर को हीट करते हैं तो सन की हीट की वजह से जब वाटर हीट अप होता है तो ये वाटर वेपर्स जो है वो क्लाउड की शक्ल में जाकर जमा होने शुरू हो जाते हैं। वाटर वेपर्स हीट अप होते हैं, वाटर हीट अप होता है, वाटर वेपर्स बनाता है, ये वाटर वेपर्स जो है वो क्लाउड फॉर्म करते हैं। तो एवेपरेशन जो है वो कंटिन्यूसली हो रहा है हमारे नेचर में। जब ये क्लाउड्स बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं तो वो रेन की फॉर्म में दोबारा ज़मीन पे आ जाता है, फिर हीट ऑफ द सन उसको मजीद गर्म दोबारा गर्म करती है, वाटर वेपर में चेंज करती है, ये वाटर वेपर क्लाउड की शक्ल। तो इससे ये बात पता चलती है कि एवेपरेशन का जो प्रोसेस है वो कंटिन्यूसली हमारी नेचर में हो रहा है। फैक्टर अफेक्टिंग रेट ऑफ एवेपरेशन यानी एवेपरेशन पे कौन सी चीज़ें जो है वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करती हैं। सबसे पहले जो है वो टेम्परेचर की बात करते हैं। अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होगा तो रेट ऑफ एवेपरेशन जो है वो तेज़ी से होगा। क्यों? क्योंकि जितनी ज़्यादा हॉटनेस होती है उतनी ज़्यादा एयर जो है वो राइजेस अप होती जाती है, वाटर वेपर वाटर जो है वो राइजेस अप होता है एज ए वाटर फॉर्म की शक्ल में, क्योंकि हीट ऑफ द सन जो है वो वाटर को स्टीम की शक्ल दे दी जाती है। और इस तरह से अगर हम एक कोई भी वेट क्लोथ लेते हैं और उसको सन के नीचे स्प्रेड कर देते हैं तो आप ये नोटिस करेंगे कि वो तेजी से सूखेगा एज कंपेयर टू शेड के, क्योंकि जो हीट ऑफ द सन है वो तमाम का तमाम वाटर जो है वो वाटर वेपर्स की शक्ल में ऊपर की तरफ ले जा रही है। तो इसका मतलब ये है कि रेट ऑफ एवेपरेशन ज़्यादा होगा अगर टेम्परेचर हाई होगा। फिर अगर हम विंड की बात करते हैं तो गीले कपड़े जो हैं वो ज़्यादा हवा में इजीली ड्राई होते हैं अगर हम उनको फैन के नीचे फैला दें। क्यों? क्योंकि एयर जो है वो तमाम के तमाम वाटर वेपर्स को ऊपर की तरफ ले जाती है। जैसे हमने ये बात पहले पढ़ चुके हैं कि हीट ऑफ द सन की वजह से एयर जो है वो हीट अप होना शुरू हो जाती है, और हीट अप होते ही हॉट एयर जो है वो ऊपर की तरफ उठती है और कोल्ड एयर जो है वो उसकी जगह लेती चली जाती है। तो इससे ये बात साबित होती है कि अगर विंड का विंड ज़्यादा होगी, तेज होगी, फास्टर होगी तो हमारा रेट ऑफ एवेपरेशन भी ज़्यादा होगा। फिर सरफेस एरिया की बात करते हैं। अगर हम एक वेट क्लोथ को स्प्रेड आउट करते हैं बड़ी जगह पर तो वो ज़्यादा तेज़ी से ड्राई होगा एज कम्पेयर टू अगर उसको फोल्ड करके हैंग किया जाए। क्यों? क्योंकि जितना सरफेस एरिया ज़्यादा होगा उतने ही वाटर जो है वो हीट अप ज़्यादा होगा, उतने ही वाटर वेपर्स जो है वो तेज़ी से ऊपर की तरफ जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि रेट ऑफ एवेपरेशन अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा होगा, विंड होगी ज़्यादा फास्टर तो ज़्यादा होगा, सरफेस एरिया बड़ा होगा तो ज़्यादा होगा। फिर नेक्स्ट प्रोसेस की बात करते हैं, कंडेंसेशन। इस प्रोसेस में वाटर वेपर्स जो हैं वो लिक्विड वाटर में दोबारा चेंज हो जाते हैं। इसकी हम सिंपल एग्जांपल इस तरह से ले सकते हैं कि एक पैन लें, उसमें पानी बॉईल करना शुरू कर दें और उसके ऊपर आप एक लिड लगा दें तो आप ये देखेंगे कि जो स्टीम जो है वो उस लिड के ऊपर जमा हो रही है वो छोटे छोटे टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स की शक्ल में हो रही है, और जैसे ही वो कूल डाउन होना शुरू होगी वो लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी। तो ये प्रोसेस जो है वो कंडेंसेशन कहलाता है।
फिर मजीद अगर हम फ्रीज नेक्स्ट हमारा क्या है फ्रीजिंग। अगर हम लिक्विड वाटर को बहुत ज़्यादा कूल कर लें, 0 डिग्री पे ले जाएं, 0 डिग्री सेल्सियस पर उसको ले जाएं, तो ये जो है वो सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाएगी, जिसको हम आइस कहते हैं। इस प्रोसेस में वाटर की जो फॉर्म है वो लिक्विड फॉर्म से सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाती है, जिसको हम फ्रीजिंग कहते हैं। तो फ्रीजिंग क्या है कि हम लिक्विड को सॉलिड में चेंज करें, ये हमारा फ्रीजिंग है। कंडेंसेशन क्या है कि हम वाटर वेपर को लिक्विड में चेंज करें, ये हमारा कंडेंसेशन है। अगर हम एवेपरेशन की बात करते हैं तो हमारा लिक्विड जो है वो गैसियस फॉर्म में जाता है, तो उसको हम एवेपरेशन कहते हैं।